हेलो एंड वेलकम बैक फ्रेंड्स। पिनाका फिटनेस में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अनिकेत। दोस्तों, आज की फिटनेस टिप है कफ के ऊपर। जिनको भी कफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, बलगम जिसको हम बोलते हैं, आपको अगर प्रॉब्लम होती है खांसी या फिर बलगम निकलना, कफ, तो आप आमंड्स यानी बादाम, 4 से 5 बादाम रात भर किसी भी कटोरे में या कहीं किसी में भी बर्तन में आप भिगो के रखिए। उसको सुबह हनी, शहद के साथ पेस्ट बनाना है, एक स्मूथ पेस्ट उसको बनाकर आपको उसको एक एक चम्मच लेना है, तो आपको कफ से काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। तो दोस्तों, ये थी आज की हेल्थ टिप और आज सबको दशहरे की बहुत बहुत मुबारकबाद। तो मिलते हैं दोस्तों अगली हेल्थ टिप के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।